ये है कोल्ड्रेक्स टैबलेट। कोल्ड्रेक्स टैबलेट किस लिए इस्तेमाल की जाती है? इसमें जो है ना फ्लू, फीवर, कोल्ड और कफ़ के लिए इस्तेमाल की जाती है। खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और बुखार में इस्तेमाल होने वाली टैबलेट है कोल्ड्रेक्स। इसकी जो कंपनी है वो स्टैंड फार्मा है। ये स्टैंड फार्मा का ये टैबलेट है जो पैकेट में 100 टैबलेट्स आती हैं और ये नज़ला, ज़ुकाम और बुखार में इस्तेमाल होने वाली टैबलेट है। खांसी में भी इस्तेमाल की जाती है। ये सर्दियों के मौसम में बहुत मुफीद होती है। अगर आपको हमारी ये जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।